अरे भाई भाई भाई, आज देखते हैं कौन सी गाड़ी में बच्चे को चोर किडनैप करके ले जा रहा है। तो चलो देखते हैं। मुझे तो लग रहा है यही गाड़ी में किडनैपर्स हैं, लेकिन उसे देखने से पहले मुझे देकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्रों को शेयर करना होगा। और हाँ, मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ जरूर लिखें। तो देखो दोस्तों, यही थी ना वो गाड़ी, किडनैपर्स की गाड़ी।